हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में। हम सभी जानते हैं कि सांस लेना ही जीना है, लेकिन हम सब में से कुछ लोग इसे बहुत हल्के में लेते हैं। सांस का ज़िंदगी से क्या रिलेशन है, ये किसी अस्थमा के पेशेंट से बेहतर कोई नहीं समझ सकता। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं अस्थमा के बारे में। अस्थमा या दमा सांस से जुड़ी बीमारी है जिसमें मरीज को सांस लेने में तकलीफ होती है। इस बीमारी में सांस की नली में सूजन या पतलापन आ जाता है। इसी कारण हमारे लंग्स पर ज़्यादा दबाव पड़ता है। ऐसे में सांस लेने पर दम घुटने लगता है, खांसी आने लगती है और सीने में जकड़न के साथ साथ आवाज़ भी आती है। अस्थमा किसी भी उम्र में हो सकता है। समय पर इलाज और प्रिकॉशन लेने से इसे कंट्रोल किया जा सकता है। अस्थमा होने के कई कारण हो सकते हैं। अगर माता पिता दोनों को अस्थमा है तो बच्चों में ये बीमारी होने की आशंका 50 से 70% तक होती है, और अगर किसी एक को है तो 30 से 40% होती है। धुआं, धूल, धूप, अगरबत्ती, सिगरेट और कॉस्मेटिक जैसी चीज़ों से दिक्कत बढ़ जाती है। ब्लड प्रेशर में दी जाने वाली दवाइयाँ और पेन किलर से भी अस्थमा का अटैक पड़ सकता है। डर, खतरे जैसा इमोशनल उतार चढ़ाव, चिंता से स्ट्रेस बढ़ता है और इससे सांस की नली में रुकावट पैदा होती है और अस्थमा का दौरा पड़ सकता है। अस्थमा 5 तरह का होता है। पहला, एलर्जिक अस्थमा, पोल्यूशन की वजह से होता है। दूसरा, एक्सरसाइज इंड्यूस्ड अस्थमा, ये फिजिकल एक्टिविटी के कारण होता है। तीसरा, कफ वेरिएंट अस्थमा, खांसी और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण होता है। चौथा, ऑक्यूपेशनल अस्थमा, आपकी काम करने की जगह के कारण होने वाला अस्थमा है, जैसे एनिमल ब्रीडर, कारपेंटर, फार्मर एटसेट्रा। पांचवा, नॉक्टर्नल अस्थमा, रात को सांस लेने में दिक्कत बढ़ने को नॉक्टर्नल अस्थमा कहा जाता है। अब आइए जानते हैं कैसे वेस्टीज सप्लीमेंट्स के थ्रू हम अपने अस्थमा को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है वेस्टीज नोनी। नोनी में पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ है जो अस्थमा पेशेंट के ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। सेकेंड प्रोडक्ट, वेस्टीज फ्लेक्स ऑयल। फ्लेक्स ऑयल में ओमेगा 3 फैटी एसिड मौजूद है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है। इससे आपके सांस की नली की इन्फ्लेमेशन कम हो जाती है और कोलेस्ट्रॉल को भी काफ़ी हद तक कम करता है। थर्ड प्रोडक्ट, वेस्टीज स्प्रुलिना। ये हमारे लंग्स को स्ट्रांग बनाता है जिससे कि वो सांस आसानी से ले सकें, साथ ही लंग्स के कॉन्ट्रैक्शन में भी मदद करता है। फोर्थ प्रोडक्ट, आयुष शांति रेस्पोकेयर। ये ऐसे पावरफुल इंग्रेडिएंट्स का कॉम्बिनेशन है जो इन्फ्लेमेशन को कम करता है और जमे हुए म्यूकस को निकालने में मदद करता है। रेस्पोकेयर जैसा कि नाम है, ये हमारे पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को सुरक्षित रखता है और साथ ही अगर कोई इन्फेक्शन है तो उसे भी सही करता है। अगर आप इन चारों प्रोडक्ट्स को रेगुलर यूज़ करना स्टार्ट करते हैं तो आप अपनी अस्थमा की प्रॉब्लम्स से छुटकारा पा सकते हैं। होप सो आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे अपनी टीममेट्स के साथ ज़रूर शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। थैंक यू सो मच।